केबल टैग। हमारे यहाँ आपके लिए हर किस्म की डाटा केबल्स का सामान मौजूद है, वो भी इंतहाई मुनासिब रेट्स पर, जिसमें शामिल है सेमी ऑटोमेटिक सोल्डरिंग मशीन इंपोर्टेड और लोकल, स्ट्रिपिंग मशीन इंपोर्टेड, इंजेक्शन मोल्डिंग मशीन स्पेशली फॉर डाटा केबल, प्लास्टिक बॉटल कैप, एग्रीकल्चर स्प्रे मशीन पार्ट्स और दूसरे बहुत से छोटे प्लास्टिक आइटम्स। हर किस्म की डाटा केबल कनेक्टर्स जिसमें आईफोन, टाइप सी, एंड्रॉइड और यूएसबी मौजूद है। इसके अलावा केबल कॉइल, चाइना कॉपर एंड प्योर कॉपर, डाटा केबल डाई, सिंपल और मास्टर कॉपी, हैंड मोल्डिंग मशीन हर नंबर और हर साइज में मौजूद है। इसके अलावा दूसरी सर्विसेज में तमाम मशीनरी पार्ट्स मौजूद है जो हम सेल करते हैं।